हेलो मिस्टर चित्रगुप्त जी, प्लीज पिक अप द कॉल। आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। कृपया आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। किसी को बहुत ही अर्जेंट बात करना है आपसे। मिस्टर चित्रगुप्त जी, प्लीज पिक अप द कॉल। योर फोन इज रिंगिंग, प्लीज पिक अप द कॉल। मैं तहे दिल से याद कर रहा हूं आपको। आप जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए।